हाय, मेरा नाम है शहनाज। आज की वीडियो में मैं रिव्यू कर रही हूँ रेड ड्रैगन कुमारा के 552 आरजीबी मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड का। मैंने इसे अमेजोन से लिया। ये कोई भी आउटर पैकेजिंग के साथ नहीं था, सीधा प्रोडक्ट के डब्बे में मिला, लेकिन कोई भी डैमेज नहीं था, बिल्कुल सेफ आया था ये। इसको अनबॉक्सिंग करके देखा तो इसमें कीबोर्ड था बबल रैप में। इसके साथ मुझे 4 एक्स्ट्रा रेड बटन भी मिले और बटन की क्वालिटी काफी अच्छी है, सच में बहुत ही अच्छी है। और दो टूल्स थे, की कैप रिमूवल एंड स्विच रिमूवल, साथ ही मैनुअल एंड स्टिकर भी था। कीबोर्ड दो कलर में थे तो मैंने व्हाइट वाला लिया। व्हाइट थोड़ा कॉस्टली था ब्लैक के मुकाबले। ये कीबोर्ड काफी भारी है, मतलब 800 ग्राम तक जितना है। ऊपर से ये मेटल का है एंड नीचे से पूरा एबीएस प्लास्टिक है। और इसका इंक्लेशन क्लिप छोटा सा है, लेकिन इस क्लिप की क्वालिटी काफी अच्छी है। मतलब आप अगर कीबोर्ड यूज करोगे या गेम वगैरह खेलोगे तो कुछ लोग बहुत ज्यादा झटका मार के खेलते हैं, तो कीबोर्ड इधर उधर सरकता है। पर इस कुमारा के 552 कीबोर्ड के वेट और इंक्लेशन क्लिप की वजह से ये सरकेगा नहीं। इसकी वायर लेंथ कुछ 1.8 मीटर की है और वायर मोटी भी है। वायर की क्वालिटी भी अच्छी है एंड यूएसबी गोल्ड प्लेटेड है, जो इम्प्रेसिव तो है, लेकिन सबसे ज्यादा इम्प्रेसिव पार्ट है इस कीबोर्ड का आरजीबी, पर के आरजीबी। देखो, एनकी रोल ओवर, एंटी कोस्टिंग, मल्टीमीडिया हॉटकीज एंड 1000 हर्ट्ज की कूलिंग रेट ऑलमोस्ट सारे कीबोर्ड्स में मिल जाते हैं। लेकिन इस कीबोर्ड में जो खास है वो है पर के आरजीबी सपोर्ट। आपके डेस्क सेटअप का जो भी थीम होगा उस हिसाब से आप कस्टम कर सकते हो। चाहे कुमारा के 552 का व्हाइट कीबोर्ड हो या ब्लैक कीबोर्ड हो, उसमें आपको ज्यादा विविडिटी, ज्यादा ब्राइटनेस एंड एलईडी लाइट की जो इंटेंसिटी वो भी ज्यादा मिल रही है। इसमें एडिशनली 19 लाइट्स मोड्स है। इस प्राइस में बेस्ट कीबोर्ड है ये। आरजीबी लाइटिंग मोड्स की विविडिटी, सैचुरेशन, ब्राइटनेस बहुत जबरदस्त है। इस कीबोर्ड की एक और खास बात है कि इसमें स्वैपेबल स्विच सिस्टम है। आप इसे दूसरे 3 पिन वाले स्विचेस से भी स्वैप कर सकते हैं और इसके साथ स्वैपिंग का एक्सपीरियंस भी बहुत बढ़िया रहेगा। रेड ड्रैगन के खुद के बनाए हुए रेड स्विचेस है, इसीलिए इसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। एफपीएस वालों के लिए बहुत अच्छा है। ये कीबोर्ड गेम प्ले तो मजे का देने वाला है, एक बार इसकी आवाज सुने आप। ऐसा नहीं है कि इसकी तारीफ के लिए इतना सब बोल रही हूँ मैं, लेकिन इसका सॉफ्टवेयर सपोर्ट भी काफी अच्छा है, जिसको इंस्टॉल करने के लिए पीसी का एंटीवायरस बंद नहीं करना पड़ेगा, जो कि बहुत अच्छी बात है। एंड इसका सॉफ्टवेयर देखने में बढ़िया है, चमचमाता हुआ। सिंगल कलर में, मल्टीपल कलर में आप आरजीबी को एंजॉय कर सकते हैं। एडिशनली आपको 19 लाइट्स मोड्स मिल रहे हैं, उसके ऊपर कस्टमाइजेशन पॉसिबल है। साथ ही आप मल्टीमीडिया हॉटकी असाइन कर सकते हो, मैक्रोस को भी इंजॉय कर सकते हो, साथ ही अलग अलग कस्टमाइजेशन पॉसिबल है। अगर रात में आप कीबोर्ड यूज कर रहे हो तो भी आपको फॉन्ट वगैरह बिल्कुल क्लियर दिखेंगे ऑफ लाइट में भी, चाहे कुमारा के 552 का ब्लैक कीबोर्ड हो या व्हाइट। एंड ये कीबोर्ड मोडिंग फ्रेंडली है। कीबोर्ड का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ, आप वहां से भी परचेस कर सकते हैं। तो आप समझ गए होंगे कि इस प्राइस में आपको इस कीबोर्ड में क्या क्या मिलने वाला है। सेफ पैकेजिंग, बेस्ट बिल्ड क्वालिटी, 800 प्लस वेट, बेस्ट फॉर एफपीएस गेम्स, बेस्ट क्वालिटी के स्वैपेबल स्विचेस, मोडिंग फ्रेंडली, बेस्ट कस्टमाइजेबिलिटी, पर के आरजीबी सपोर्ट, सॉफ्टवेयर सपोर्ट, 1.8 मीटर की थिक वायर गोल्डन प्लेटेड यूएसबी के साथ एंड एडिशनली 19 लाइट्स मोड्स। इस प्राइस रेंज में इस कीबोर्ड में ये सब मिल रहा है, इसलिए मेरे लिए ये बेस्ट कीबोर्ड है। होप मैंने इस कीबोर्ड की पूरी इन्फॉर्मेशन अच्छे से दी। अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो या वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करना। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।